भाई एनिमे तो पूरी दुनिया पर हुकूमत कर ही रहा है और ऊपर से एनिमे गर्ल्स, मतलब क्या ही तो कहूँ। इनको देखकर ऐसा हाल हो गया है कि रियल लाइफ की लड़कियों को देखने का मन ही नहीं करता। सोचता हूँ कहीं से डोरेमोन का गैजेट मिल जाता तो एनिमे के अंदर जाकर खुद मेन कैरेक्टर बन के मौज करता। भाई जापानीज राइटर्स को यही कहूंगा, भाई क्या बवाल चीज बना दी हो बे। इनके जैसा शाय, काइंड हार्ट, ब्यूटीफुल, मतलब कहर ढाने वाली लड़कियां जिनकी चाल ढाल रंग रूप ने हमको पागल कर दिया है।